जंगलपुर के बीचों बीच एक पुराना बरगद था। कहते हैं, जो उस पेड़ से सच्चा वादा करे, उसे मिल जाता है जादुई ताज। एक दिन नन्हा बंदर चीकू बोला, मैं वादा करता हूँ, सबका दोस्त बनूंगा। तभी पेड़ से सुनहरी रोशनी निकली और ताज उड़ता हुआ उसके सिर पर जा बैठा। शेर, हाथी, तोता सब बोले, अब ये जंगल का राजा नहीं, दोस्ती का राजा है। सीख: सच्ची ताकत दोस्ती में होती है, राज में नहीं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।